ये जो गाड़ी है किया 2008 मॉडल है और गाड़ी में मसला यही है कि गाड़ी स्टार्ट हो के बंद हो रही है और रेस भी नहीं ले रही। तो हमने ऑलरेडी ये छोटा सा स्कैनर को डायग्नोस किया, तो ये देख सकते हो इसमें क्या बता रहा है। रेड कोड में हम जाएंगे, पेंडिंग में ये P0051 है एग्जैक्ट से बता रहा है और दूसरा भी है। और अभी हम बैक जाएंगे, परमानेंट में चेक करेंगे तो ये P0420 बता रहा है, ये भी एग्जैक्ट है, ये दूसरा भी एग्जैक्ट है। ये 2 नंबर सिलेंडर में फायर बता रहा है और मिसिंग भी बता रहा है, कोई सा मिसिंग का भी प्रॉब्लम है। तो हम इसको चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप, देखते हैं गाड़ी स्टार्ट हो रही है कि नहीं। तो ये देख सकते हो गाड़ी स्टार्ट हो गई है, लेकिन गाड़ी रेस नहीं ले रही है, अभी बंद हो जाएगी। तो हम इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और देखते हैं कि गाड़ी में क्या मसला है। तो ये इसका कोयल है, इसका ये कोयल ख़राब है। ये जो 2 नंबर बता रहा है इसका बैक साइड जो है 1 नंबर है और ये 2 नंबर है, इसका ये कोयल ख़राब है। हमने ऑलरेडी इसको चेंज किया, लगा दिया, लेकिन गाड़ी बिल्कुल वैसी की वैसी है। तो अभी हम इसको जो है दूसरे स्टेप चेक करेंगे और इसका जो P0300 चेक करेंगे, P0430 P0420 का चेक करेंगे तो वो एग्ज़ास्ट का है। और इसका देखेंगे, इसका एग्ज़ास्ट खोलेंगे, सेंसर निकालेंगे कि इसका एग्ज़ास्ट तो कोई ब्लॉक नहीं है, कैटलाइज़र जो है। तो देखते खोलते और फिर गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। बाकी हमने सब चेक किया, ये पेट्रोल भी आ रहा है और मिसिंग भी अभी नहीं है, क्योंकि एक कोयल ख़राब था वो चेंज किया तो करंट आना शुरू हो गया। लेकिन गाड़ी वैसी की वैसी है, रेस नहीं ले रही है और बंद हो रही है। तो इसका एग्ज़ास्ट जो है हम खोलेंगे, एग्ज़ास्ट का जो सेंसर है वो निकाल के चेक करेंगे, ट्राई मारेंगे। तो ये एग्ज़ास्ट का सेंसर है, हमने इसको लूज़ किया और देखते हैं अभी कि गाड़ी ये हमारा सही होता है कि नहीं। तो खोलेंगे इस सेंसर को, गाड़ी जो है स्टार्ट हो रही है कि नहीं, हमारा जो गाड़ी का मसला है वो क्लियर होती है कि नहीं। तो सेंसर हमने निकाल दिया, ये देख सकते हो। तो अभी हम जाएंगे गाड़ी की चाबी स्विच की तरफ, तो स्टार्ट करते हैं कि गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं, जो मसला है। तो इस पर चान किया और गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। हाँ बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, ये देख सकते हो गाड़ी स्टार्ट हो गई और रेस भी बिल्कुल बराबर ले रही है। तो अभी हम बाहर चेक करते हैं, आप लोगों को दिखाएंगे। ये देख सकते हो गाड़ी स्टार्ट है, मिसिंग भी नहीं है बिल्कुल, ये देख सकते हो। तो इसका जो कैटलाइज़र है एग्जॉस्ट, हम इसको खोलेंगे और इसको क्लीन करेंगे, साफ़ करेंगे, इसके अंदर जो कार्बन है वो निकाल देंगे। तो बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन थी आप लोगों के साथ शेयर किया, बस इतनी सी